नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेखा शंकर यादव भारतीय रेल की पहली महिला ड्राइवर हूँ। मैंने 1998 में भारतीय रेलवे में लोको पायलट के रूप में अपना करियर शुरू किया और फिर साल 2000 में लेडी स्पेशल लोकल ट्रेन की पहली महिला चालक दल में शामिल रही और फिर 8 मार्च 2011 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मैंने पुणे से मुंबई तक ट्रेन चलाई।